إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد. اسٹوڈیو اسلام میں آپ سارے بھائیوں کا بہنوں کا استقبال کرتے ہیں. رمضان تیزی سے گزر رہا ہے. آج ایسا رمضان نہ ہم نے دیکھا نہ ہمارے ماں باپ نے دیکھا. گھروں میں بند ہیں, مسجدیں بند ہیں, گھر بند ہیں, نکلنے کی اجازت نہیں ہے. اور سب نکلتے بھی ہیں تو سب بہت ساری احتیاط کر کے نکلنا ہے. یہ ایک چھوٹی بیماری دنیا کو اتنی پریشان کر کے رکھی ہے. یہ بیماری کون بھیجا؟ اللہ نے بھیجا, تو اس کا ہم کو خیال کرنا چاہیے. اللہ ہی سے دعا کریں گے تو یہ بیماری دور ہوگی. ویسے دوا بھی کرنا چاہیے, علاج بھی کرنا چاہیے, جو جو تدبیر بولتے ہیں اس پر عمل بھی کرنا چاہیے. شرک نہ ہو تو سب باتوں پر عمل کرنا چاہیے. شریعت کے خلاف نہ ہو تو سب باتوں پر عمل کرنا چاہیے. اب ہم یہ بتا رہے تھے ایمان کو مضبوط کیسے کریں. ہمارا ایمان اتنا کمزور ہو گیا ہے کہ جیسے کپڑا کمزور ہو گیا ہے. کبھی کبھی آپ دیکھتے ہیں قمیص یا لنگی اتنی کمزور ہو جاتی ہے خود بخود پھٹ جاتی ہے. ذرا کچھ بھی ہوا تو پھٹ ایسے پھٹ جاتی ہے. ویسا ہمارا ایمان ہے, یعنی بالکل بیکار ہو گیا ہے. اس کو ہم مضبوط کیسے کریں, اس کے جو ہے فائدہ ایمان کا کیسے پہنچے ہم کو اور دوسروں کو کیسے پہنچائیں. اس سلسلے میں ہم نے پہلی بات تو یہ کہی کہ قرآن سمجھ کر پڑھنا چاہیے. قرآن پر غور و فکر کرنے سے دلوں کے اندر اللہ تعالیٰ ایمان کو مضبوط کرتے ہیں. دوسرا ریزن کیا ہو سکتا ہے علاج؟ کہا کہ اللہ کی عظمت اور اس کی بزرگی اور اس کے ناموں کے معنی سمجھنا اور ان پر غور و فکر کرنا, یہ سب چیزیں اللہ کے اسماء و صفات, اللہ کی عظمت. ہمارے دلوں میں کہاں اللہ کی عظمت؟ کچھ بھی عظمت نہیں اللہ کی. اللہ کا ڈر کہاں ہے؟ جب گناہ کرتے ہیں تو اس وقت سوچنا چاہیے کہ اللہ ہم کو دیکھ رہا ہے. کب دیکھتے ہیں, کب سوچتے ہیں؟ گناہ کرتے وقت ہمارے دل میں فکر ہونا چاہیے کہ اللہ کے یہاں پکڑ ہوگی, قیامت کے دن میں پوچھا جاؤں گا, اللہ اگر مجھے معاف نہیں کرے گا تو جہنم کو جاؤں گا. اللہ کی عظمت, اس کی بزرگی اور سب, اللہ کا وہ سخت حساب کتاب, یہ سب ہونا چاہیے. اللہ کی عظمت ہمارے دلوں میں اتنی بھر جائے, اللہ کا لفظ آتے ہی دل کانپنے جائے, دل کانپتے رہے. الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم, مومن بندے ایسے ہیں کہ اللہ کا ذکر آتے ان کے دلوں میں ایک طرح کپکپی تاری ہو جاتی, ڈر بڑھ جاتا. اللہ کا حکم, اللہ کی بات, اللہ کی گرفت, ایسے ہونا چاہیے. لہٰذا اللہ کی شان بہت بڑی ہے. اللہ کیسا ہے, اس کے ہاتھ میں ہر چیز کی قدرت ہے. کیا قدرت نہیں ہے؟ اللہ اکبر. اللہ کی عظمت کا سوچنے کے لیے آپ سوچئے, اللہ تعالی نے آسمانوں کو, زمین کو کتنے دنوں میں پیدا کیا؟ 6 دن میں پیدا کیا. اور جب اللہ تعالی اس دنیا کو جاننا چاہے گا 1 منٹ میں پوری دنیا اجڑ جائے گی. کتنی قدرت ہوگی اللہ کی. اللہ اکبر. اتنے آسمان بنا اللہ تعالی, اللہ کا عرش کتنا بڑا ہے. اللہ اکبر. ہم نماز میں اللہ اکبر اللہ اکبر اور کچھ بھی ہوتے کتنی مرتبہ اللہ اکبر کہتے ہیں. اللہ کتنا بڑا ہے, اس کی بڑائی اور کبریائی کا انداز کیے بغیر زبان سے بولتے رہیں اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ نے جو تارے پیدا کیے آسمان میں, وہ ذرا ان پر غور کیجئے آپ, کتنے چھوٹے چھوٹے تارے ہیں. کچھ تارے تو ایسے ہیں اتنے دور ہیں وہ صرف چمک ان کی نظر آتی ہے, تارہ تو نہیں نظر آتا. نزدیک ہیں تو وہ تارے نظر آتے, اوپر کبھی خالی چمک نظر آتی. اب سائنسدانوں نے دوربین کو بنا کر ان کا جائزہ لیا کہ ایسے تارے کتنے ہیں. اللہ اکبر. کہا کہ صاحب بعض تارے اتنے ہیں کہ صاحب زمین آسمان سے 10 ملین یعنی 1 کروڑ, 20 ملین 2 کروڑ اس سے بھی بڑے ہیں.
यानी खाली है ज़मीन वो, फिर अल्लाह ताला वही ना जन्नत देगा हमको। इतनी बड़ी अजमत अल्लाह ताला ने, इतने चाँद पैदा किए, सूरज पैदा किया, ज़मीन आसमान पैदा किया, तारों को पैदा किया, हवाएं चलाता है। अल्लाह की कुदरत ऐसी है कि एक मिनट के लिए भी हवा रुकती नहीं है। जैसे अल्लाह का हुक्म होता वैसे दरख्त बढ़ते हैं, बारिशें नाजिल होती हैं। क्या अल्लाह की कुदरत, अल्लाह अकबर। आप अगर सोचेंगे ये अल्लाह की कुदरत, सब आपकी कुदरत, आपकी ताकत सब हेच हो जाएगी। हम तो दुनिया को सोचते, दुनिया के लोगों को सोचते, मिनिस्टरों को सोचते, प्लानिंग हो फला है, कुछ भी काम नहीं आएगी। हर जगह 5 ईयर प्लान्स बनाते हैं ना, हमारे इंडिया के अंदर भी हर 5-5 साल का प्लान बनाए, इस साल भी स्मरते बनाए 5 साल का प्लान। लेकिन ये कोविड-19 आके वो 5 साल के प्लान को तबाह बर्बाद कर दिया। ये 3 महीने में जितना नुकसान हुआ इकोनॉमिक का हमारे मुल्क के अंदर, दुनिया के अंदर भी, हमारे मुल्क के अंदर, इनको रिकवरी करने के लिए कम से कम 3 साल चाहिए, तभी पूरा नहीं होगा, थोड़ा होगा। पूरे इंडस्ट्री ख़त्म हो गए, क्या क्या हुआ, इतना बड़ा नुकसान, इतना बड़ा नुकसान। क्या कोरोना वायरस, पता नहीं कितना छोटा वायरस है, नज़र भी नहीं आता, लेकिन इतने बड़े इंसान को तबाह बर्बाद करके छोड़ देता है और उनकी ज़िंदगी पूरी ख़त्म कर देता है। अब अल्लाह की अज़मत कितनी होगी। तो अल्लाह अकबर, अल्लाह सबसे बड़ा है ये कहते हैं। सबसे बड़ा का मतलब ये नहीं कि हिमालय से बड़ा है, हमारे से भी बड़ा, नहीं नहीं नहीं, नहीं। इतनी दुनिया को अल्लाह ने पैदा किया तो अल्लाह कितना बड़ा होगा, उसकी ताकत कितनी ज़्यादा होगी और उसकी कुव्वत कितनी होगी। अल्लाह अकबर। जब तक हमारे दिलों के अंदर अल्लाह की अजमत, अल्लाह की बढ़ाई नहीं आती, हमारे ईमान के अंदर मजबूती नहीं आ सकती। अल्लाह ताला ने फरमाया, वही मिन शैन इल्ला इंदना खज़ाइनु वमा नुनज़िलु इल्ला बिक़दरिन मालूम। हमारे पास हर चीज़ का ख़जाना है, हर चीज़ का ख़जाना है, हम ज़रूरत के मुताबिक उनको नाजिल करते हैं। बारिश कितनी होना, बारिश कहाँ होना, उतना ही नाजिल करता अल्लाह ताला। हर चीज़ का ख़जाना अल्लाह के पास है, ज़रूरत भर उसको नाजिल करता है। इसीलिए एक हदीस के अंदर यूँ कहा गया कि अल्लाह ताला ने ज़मीन जब से बनाई है और जितना कुछ अल्लाह ताला ने ज़मीन में उगाया है, दिया है, सोना है, चांदी है, अल्युमिनियम है और सब मैग्नीज है, क्या क्या धातें हैं उसका, गेहूँ, चावल, बारिश, खेती, क्या क्या चीज़ें हैं, दरख्त, जानवर, क्या क्या हो अल्लाह ने पैदा किया। ये जो कुछ ज़मीन को अल्लाह ने दिया है, अल्लाह के ख़जाने में कितना कम हुआ होगा। कहा कि समंदर, समंदर कितना बड़ा आप जानते हैं, 3 हिस्सा समंदर, 1 हिस्सा ज़मीन, ज़मीन से 3 हिस्सा बढ़कर है समंदर। एक सुई को समंदर में डुबा के उठाए तो समंदर का कितना पानी ख़त्म होगा। खाली ठंडक सुई जो है चिकनी रहती, पानी नहीं पकड़ती वो, खाली ठंडक। अल्लाह के ख़जाने में उतनी कमी हुई है, यानी कमी हुई ही नहीं। अभी अब सब ख़जाने किसको मिलेंगे, जन्नत में जाने वालों को मिलेंगे, जहाँ की ज़िंदगी, जहाँ की नेमत नहीं ख़त्म होने वाली, जहाँ सब कुछ हमको मिलने वाला है, उस ज़िंदगी का हमको ख्याल करना चाहिए। तो अल्लाह की अजमत हमारे दिलों में जब तक नहीं आएगी, हमको ईमान हमारा मजबूत नहीं होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर तुम में सारे लोग, तुम में के सारे लोग, जिन भी, इंसान भी, जो ज़िंदा हैं वो भी, जो मरे हैं वो भी, और क़यामत तक आने वाले सब लोग, ये सारे लोग मिलकर खड़े हो जाएं और अल्लाह से मांगें, अल्लाह से मांगें, अल्लाह से मांगें, क्या क्या होना सब मांगते हैं, तो अल्लाह सबको दे देता है। तो बताया कितना कम हुआ उसका ख़जाना, वही जो सुई की मिसाल दिया ना, उतना कम हुआ। अब सोचिए, मांगे एक एक आदमी क्या क्या मांगता, कोई कहेगा अल्लाह मुझे 1 करोड़ सोना दे अल्लाह, कोई कहेगा अल्लाह मुझे 1 करोड़ हीरे दे अल्लाह,
कोई कहेगा अल्लाह मुझे 1000 ताजमहल दे, अल्लाह सब दिया, अल्लाह जो जो मांगे सब दिया, सब मांग गया, लेकिन अल्लाह का खजाना कितना कम हुआ? वही जो सुई डाल के समंदर में निकाले ना उतना ही कम हुआ। उसी तरह के कौट दी इसके अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह की शान कुल्ला यौमिन हुआ फी शान। सूरह रहमान पढ़ के देखिए कि अल्लाह की कुदरत कितनी है, क्या क्या है। तो कहा कि साहब सारे लोग दुनिया के इंसान और जिन जो मर गए, जो बाद में आने वाले हैं, जो छोटे बड़े कोई भी हैं, सारे लोग खड़े होकर अल्लाह की इबादत पे मशगूल हो गए, सारे लोग सजदे में गिरे और 100 साल तक अल्लाह के वास्ते सजदा करते रहे, तो अल्लाह की शान बढ़ेगी क्या? अल्लाह की शान बढ़ती नहीं। अल्लाह की शान वही है, आप अगर 100 साल भी सजदा करें तो अल्लाह को तुम्हारे सजदे की ज़रूरत नहीं है, तुम्हारा सजदा तुमको फ़ायदा देगा दुनिया में भी आखिरत में भी, इसके बदले तुमको जन्नत मिलेगी, लेकिन तुमको यह फ़ायदा अल्लाह को कुछ भी उसकी शान उसकी अजमत बढ़ाने वाला नहीं। इसी तरह सारे लोग जिन और इंस अगले पिछले सब मिलकर अल्लाह के सख्त नाफरमान बन जाएंगे, बन जाएं, एक नमाज नहीं पढ़ेंगे, अल्लाह का नाम नहीं लेंगे, रोज़ा नहीं रखेंगे, फला नहीं करेंगे, यानी गुनाहगार, इतने बड़े गुनाहगार, यानी पूरे दुनिया के लोग, एक बस्ती दो बस्ती के नहीं, पूरे दुनिया के लोग, क्या इसकी वजह से अल्लाह की शान घट जाएगी? अल्लाह ताला परेशान हो जाएगा, अरे इतने लोग मेरे खिलाफ हो गए, इतने लोग स्ट्राइक कर रहे हैं, कुछ नहीं, अल्लाह की शान एक अदना रत्ती बराबर भी नहीं घटती, उसकी शान तो वही जानता है। वमा कदरुल्लाह हक कदरही, अल्लाह की जैसी कदर करनी चाहिए, इज्जत करनी चाहिए, अल्लाह की अजमत को अपने दिल में जगह लेना देना चाहिए, ये लोगों ने वो काम नहीं किया। आज हमारे पास बड़ी खराबी ही है, हमारा ईमान इसलिए कमज़ोर है, अल्लाह की अजमत, अल्लाह की बुजुर्गी, अल्लाह की बड़ाई हमारे दिलों में नहीं है। रमज़ान के महीने में दुआ का महीना है ना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, देखो जी अल्लाह से दुआ करे पक्के इरादे से, पुख्ते इरादे से दुआ करना, लियाजिमिल मसला वला यकुल, क्या ना कहे, देखो अल्लाह से मांगो तो अल्लाह ज़रूर दे, अल्लाह अल्लाह ज़रूर दे, ऐसा मांगो, अल्लाह तो चाहे तो दे, हो सके तो दे, अरे अल्लाह हो सके तो दे, तो कैसा बड़ा नादान है, अल्लाह से क्या नहीं हो सकता? तेरे एक आदमी की दुआ को अल्लाह नहीं कबूल करेगा, जबकि अल्लाह के रसूल फरमाते हैं दुनिया के सारे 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 लोग खड़े होकर मांगे अल्लाह से, अल्लाह सबको दे तो उसके मुल्क के अंदर एक ज़र्रा बराबर ख़तरा, पानी भी कम नहीं होता ना समंदर का, वैसे है। तू कहता है कि अल्लाह चाहे तो दे, रहा तो दे अल्लाह, नहीं रहा तो परवाह नहीं, नऊज़ु बिल्लाह, लोगों से मांगते वक्त ऐसा कहता है, जाके कहता है यजमान 1-10 रुपये रहे तो दे यजमान, नहीं ना बा अच्छा नहीं तो परवाह नहीं, जान दे, ये क्या अल्लाह को ऐसा समझे क्या कि साहब अल्लाह रिहा तो दे, नहीं तो नहीं है कहते छोड़ डाल, तुम ऐसा समझते हैं, अल्लाह की अजमत तुम्हारे दिल में नहीं है, तुम मांगने का तरीका भी तुमको नहीं आता, तो अल्लाह तुमको क्या देगा? इसलिए रमज़ान में दुआ का बड़ा अहतमाम कीजिए, दुआ के आदाब सीखिए, और साहब दुआ कब कबूल होती है अवकात देखिए, और शब कदर की दुआ को मिस ना कीजिए। घर में आप लॉकडाउन हैं, शब कदर घर में आती है कोई बात नहीं, मस्जिद में इंतज़ार मत कीजिए, आपके घर में शब कदर आएगी, इस काम को ख्याल करना चाहिए। उसी तरह अल्लाह फरमाते हैं इन्नमा अमरुहु इदा अरादा शयन अन यकूल लहू कुन फयकून। अल्लाह की ताकत इतनी ज़्यादा है कि अल्लाह ताला किसी चीज़ को करने का सोचे तो वो चीज़ हो जाती है। अल्लाह अकबर, यानी अल्लाह जो चाहता वो हो जाता, अगरचे के कुरान में ऐसा है हो बोले तो हो जाती, नहीं उससे पहले हो जाती, वो अल्लाह जो चाहता वैसे हो जाता वो। सुभान अल्लाह, थोड़ा नमूना हम जन्नत वालों को देखते हैं, जन्नत वाले जो चाहेंगे वो मेवा उनके पास आ जाएगा। अल्लाह ये आम दे अल्लाह, नहीं तुमने चाहा ना, वफीहा मा तश्तहील अनफुस व तलदुल आयुन, जन्नत वो जगह है कि तुम जो चाहोगे और जो तुमको मज़े की वो तुम चाहोगे आ जाएगा,
सुभान अल्लाह। तो देखिए बंदे को भी अल्लाह ताला इतना पावर देते हैं जन्नत में, जो सोचते वो हो जाता, जो सोचते वो आ जाता। हम तो समझे कि सब बिरयानी वाले लोग हैं ना, अल्लाह बिरयानी बिरयानी हाजिर, पूछने की ज़रूरत है, अल्लाह बिरयानी दे। सोचे बिरयानी आ गई, सोचे बादाम आ गया, सोचे पिस्ता आ गया। ये दुनिया की फल और ये है, जन्नत के फल का मज़ा कितना होगा वो अल्लाह ही जानता है। हम दुनिया में बैठकर जन्नत के मेवे का और जन्नत के फलों का मज़ा नहीं चख सकते, वो वहीं चलेंगे। तो अल्लाह जो चाहता है वो हो जाता है। तो अल्लाह कितना बड़ा है, अल्लाह की अजमत कितनी बड़ी है, अल्लाह की किबरियाई बड़ाई कितनी है। इसलिए हमको सोचना चाहिए कि साहब अल्लाह की अजमत जब तक हमारे दिलों में नहीं बैठती, किसी चीज़ में ईमान की इबादत की मज़ा हमको मिलेगा नहीं। इसलिए हमको अल्लाह की अजमत और उसकी बुजुर्गी बड़ाई को अपने दिल में बैठाना चाहिए। ये दूसरा इलाज है। पहला इलाज हुआ कुरान तदब्बुर करना, कुरान में। दूसरा इलाज हुआ है ईमान की कमज़ोरी को दूर करने के लिए अपने दिलों में अल्लाह की अजमत को बैठाना। अल्लाह ताला हम सबको इसकी तौफीक नसीब फरमाए और अल्लाह हमारे ईमान को ईमान कामिल और यकीन कामिल में बदल दे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।